हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू अनदर ब्लॉग। यार आज इतना ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ ना, मतलब जो चीज़ मैं इतनी ब्लॉग्स में इतनी बार बोल चुका, यार माइक नहीं है, ट्राइपॉड नहीं है, आज लेने जा रहा हूँ, कल लेने जा रहा हूँ। आज वो दिन फाइनली आ चुका है कि मेरा ट्राइपॉड और माइक आज हमारे घर पे डिलीवर हो चुका है। मतलब यार इतना पोपट हुआ है ना इस चीज़ के लिए। मतलब दिल्ली गया था, सोचा था दिल्ली से लूँगा, वहाँ पे नहीं ले पाया। गोरखपुर के मार्केट में जाके सर्च किया था, वहाँ पे नहीं ले पाया। मगर फाइनली हमें जो सामान चाहिए था एक अच्छा व्लॉग बनाने के लिए, वो सामान हमारे पास फाइनली आ चुका है। मेरा तो तब से मन हो रहा है कि यार मैं इसको अनबॉक्स करके देख लूँ, अभी से उससे व्लॉगिंग स्टार्ट कर दूँ। मगर मैंने सोचा नहीं, पहले आपको वो सारी चीज़ें दिखानी चाहिए जो मैंने सामान ऑर्डर किया। अनबॉक्सिंग करूँगा आपके सामने। तो इसी बात पे यार, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो थोड़ा सा सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। अब जो व्लॉगिंग का सामान आ चुका है, एक अच्छा वाला ट्राइपॉड और एक अच्छा वाला माइक, तो उससे ऑडियो की क्वालिटी अब यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगी। अभी जो आपको बैकग्राउंड में आवाज़ सुनाई दे रही है वो आपको अब सुनाई नहीं देगी। मेरे एंगल्स थोड़े आपको अलग अलग दिख रहे होंगे, कभी इधर से कभी उधर से, क्योंकि मैं एक भी एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ। क्योंकि मैंने अभी तक मैं हाथ से ब्लॉग करता था तो एक ही फिक्स पोजीशन होता था। अब मैं ट्राइपॉड से कर रहा हूँ तो मैं देख रहा हूँ कि कौन से पोजीशन से अच्छा व्यू आ रहा है। ठीक है, तो वो मैं अभी एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, तो आपको अलग अलग वीडियोज़ में अलग अलग व्यू दिख रहे होंगे। ये देखो, इसमें आ चुका है हमारा सामान। इसके अंदर है माइक और ट्राइपॉड। एक शू माउंट आता है, वो आना बाकी है, वो कल डिलीवर होगा। मगर इससे हमारा काम चल जाएगा। मन तो हो रहा है तब से इसको ओपन कर लूँ, मगर नहीं, हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। तो ये रहा मेरा बॉक्स। आज हम लोग करने वाले कुछ स्पेशल चीज। या देखो, रोज मैं व्लॉग्स में यार घर का चीजें दिखाता हूँ कि डेली में क्या कर रहा हूँ, क्या खा रहा हूँ, क्या पी रहा हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना आज के व्लॉग में कुछ अलग किया जाए। आपको जैसे पता है यार, मैं काफी टाइम से बोल रहा हूँ कि मुझे ब्लॉगिंग के लिए कुछ अच्छा सामान लेना है। यार देखो, मैं पहले बता दे रहा हूँ, मैं ये जो चैनल स्टार्ट किया है, मैं एज एन एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया है कि मुझे एक कमिटमेंट करना था कि मैं डेली व्लॉग्स डालूं, मतलब डेली वीडियोस डालूं। उससे दो चीज़ें होंगी, एक तो मुझे डेली कंटेंट डालने का आदत हो जाएगा, दूसरा मेरा जो एडिटिंग है, वीडियोस कैसे बनाते हैं, बात कैसे करते हैं, वो मेरा काफ़ी फ्लुएंट हो जाएगा। तो मैं अभी मैं सीख रहा हूँ चीज़ें। मैं प्रैक्टिस के लिए जनरली ये डेली व्लॉग्स डाल रहा हूँ, ताकि मेरा एक प्रैक्टिस बना रहे, एक कनेक्शन बना रहा है आप लोग के साथ कि मैं क्या डाल रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, क्या चीज़ें कर रहा हूँ। अच्छी अच्छी वीडियोस आएंगी, ट्रैवल वीडियोस आने वाली हैं, सिनेमैटिक शॉट्स आने वाले हैं, कई सारी चीज़ें होने वाली है। तो यार फाइनली हमने ये दो चीज़ें मंगा ली हैं। एक है ये मेरा ट्राइपॉड। इसको लेने का मेन पर्पज़ ये है यार कि देखो, अभी क्या है ना, मतलब अपने फ़ोन के कैमरा से वीडियो लेता था, मतलब अपने हाथ में ऐसे कैमरा पकड़ के और ऐसे व्लॉग करता था। तो उससे क्या होता था कि मेरा सिर्फ फेस आता था, बैकग्राउंड नहीं आता था। तो इसलिए ये ट्राइपॉड काफ़ी इंपॉर्टेंट था। इससे क्या होगा कि ये ना डिस्टेंस बढ़ जाएगी, और जब डिस्टेंस बढ़ेगी तो आपका बैकग्राउंड ज़्यादा आएगा, तो आपको एक काफ़ी वाइड एंगल व्यू मिलेगा। दूसरा चीज़ है यार, मैंने लिया ये बोया का MM1 माइक। ये एक शॉटगन माइक है। इसका प्राइस है 1500 रुपीज़। यार मैं ज़्यादा कुछ फैंसी चीज़ें ब्लॉगिंग के लिए यूज़ नहीं करता हूँ। मैंने 20 वीडियो ऑलरेडी अपने फ़ोन से बना दी है। उसके बाद मैं अपग्रेड कर रहा हूँ इस ट्राइपॉड पे और इस माइक पे। मेरे पास यार एक अच्छा कैमरा है DSLR का, Fujifilm X-T3। अभी जो आप क्वालिटी देख रहे हो वो उसी कैमरे की है। इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है।
मगर इससे व्लॉगिंग नहीं कर पाता हूँ क्योंकि ये एक पोर्ट्रेट लेंस है। बट व्लॉगिंग के लिए आपको एक वाइड एंगल लेंस चाहिए। मैं इस वाइड एंगल लेंस के साथ व्लॉगिंग करूँ क्योंकि उससे जो क्वालिटी आएगी वो नेक्स्ट लेवल की होगी। बट वो काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट है, वो मैं तभी करूँगा जब मुझे इस चैनल से कुछ ग्रोथ दिखेगा 1-2 महीने बाद कि अगर मुझे लगता है कि हाँ ये चैनल अच्छा ग्रो कर रहा है, तभी मैं इस पर इन्वेस्ट करूँगा। वरना अभी तो फ़ोन से ही काम चलाएंगे, फ़ोन से ही अच्छी क्वालिटीज़ की वीडियोज़ बनाएंगे।